गाइस, जैसा कि आपको मालूम ही होगा, मैंने आपको बोला था कि मैं एक अनबॉक्सिंग की वीडियो बनाने वाला हूं। और जैसा कि आप देख ही सकते होंगे, ये मेरे अमेज़ॉन का पार्सल आ चुका है। और यहाँ पे ये बहुत अट्रैक्टिव भी दिख रहा है जिस हिसाब से ये बाहर से कवरिंग है। और अगर आप ये हेडफोन्स ख़रीदना चाहते हैं तो मैं आपको एक लिंक दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाके इसके ऊपर क्लिक कीजिए और आप भी बाय कर सकते हैं इसको। तो अपन इसको खोलते हैं। यार मैं बहुत एक्साइटेड हो रहा हूँ इस चीज़ को खोलने के लिए, ये फटाफट खुल जाए बस। तो हियर आर माय हेडफोन्स गाइस। सो आप जैसे कि बाहर से देख सकते हैं कि ये कितना अट्रैक्टिव लुक दे रहा है। अपन इसके अंदर का भी अनबॉक्स करके देखते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कितने हॉट लुक दे रहे हैं और ये कितने अट्रैक्टिव हैं। और इसका जो कुशन है ना, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। अगर आप टच करके अगर आप इसको बाहर करके देखेंगे तो इसका कुशन बहुत सॉफ्ट है। इसके अंदर एक माइक है, अपन इसको कंप्यूटर में कनेक्ट भी कर सकते हैं, मोबाइल में भी कनेक्ट करने के लिए कॉर्ड भी रखी है और वॉल्यूम का एडजस्टमेंट का भी रहता है। तो यार गाइस, ये मुझे बहुत प्यारी